المرسلين نبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعن شداد بن أوس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأمان أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل الاحترام بزرگو عزيز دوستو اور دینی بھائیو دل اجر کا مہینہ چل رہا اور یہ اسلامی سال کا سب سے آخری مہینہ اس مہینے کے ختم ہوتے ہی اسلامی اعتبار سے ایک سال مکمل ہو جاتا ہے اور آنے والا محرم الحرام کا مہینہ شروع ہوتے ہی نیا اسلامی سال شروع ہو جاتا ہے. مسلمانوں کا ایک طبقہ تو وہ ہے کہ جو نئے سال کے شروع ہونے پر خوشیاں مناتا ہے, فخر کرتا ہے اور اس بات پر اتراتا ہے کہ میری عمر میں ایک سال کا اضافہ ہو گیا, ایک سال میں بڑا ہو گیا, ایک سال کی زیادتی ہو گئی. دوسری جانب مسلمانوں کا دوسرا طبقہ ایسا ہے کہ جن کو سال کی آمد و رفت سے کوئی سروکار نہیں, دن گزر رہے ہیں, مہینے اور سال ختم ہوتے چلے جا رہے ہیں اور اس کی زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں آتی, کوئی تغیر نہیں آتا, بس اپنی وہی چال چل رہا ہے بچپن سے بچپن. ان دونوں طبقوں کے مقابلے میں ایک تیسرا طبقہ مسلمانوں کا ایسا ہے کہ جو سال کی آمد و رفت پر عبرت حاصل کرنے والا ہے, سال کے گزرنے پر اپنا جائزہ لیتا ہے, محاسبہ کرتا ہے کہ میں نے پچھلے گزرے ہوئے سالوں میں کیا کیا. یہی وہ طبقہ ہے اور یہی وہ لوگ ہیں جن کو قرآن نے عقل مندوں سے تعبیر کیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. یقیناً آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے میں اور رات اور دن کے آنے جانے میں بدلنے میں ضرور بڑی نشانیاں ہیں عقل مندوں کے لیے. عقل مند کون لوگ ہیں؟ آگے قرآن نے عقل مندوں کی دو صفتیں بیان کی, ہوشیار چالاک لوگوں کے دو وصف بیان کی. اگر دو باتیں پائی جاتی ہے تو سمجھو یہ بندہ قرآن کی نگاہ میں عقل مند ہے, قرآن کی نگاہ میں ہوشیار اور چالاک ہے. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم, جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں, اللہ کو یاد کرتے ہیں کھڑے ہونے کی حالت میں اور بیٹھے ہونے کی حالت میں اور لیٹے ہونے کی حالت میں, یہی تین حالتیں انسان کی ہوتی ہیں, یا تو کھڑا ہوگا یا بیٹھا ہوگا یا لیٹا ہوگا. بھیا ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے ہیں, ہر حال میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں. اب سوال ہوتا ہے
कि हर हाल में कैसे अल्लाह को याद करेंगे, हर इंसान के साथ उसकी बहुत सारी जरूरतें भी लगी हुई है, बहुत सारी मशगूलियतें उसके साथ वाबस्ता है, खाना पीना कमाना दूसरी जरूरतें पूरी करना, हर एक के साथ ये जरूरतें लगी हुई है। तो उलमा ने हर हाल में अल्लाह को याद रखने का आसान तरीका बतलाया, कुल मुतीर फिल अमल जाकिर, हर वो शख्स जो अपने अमल में अपने काम में इताअत करने वाला, अल्लाह की फरमाबरदारी करने वाला हो, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बतलाए हुए तरीके पर अमल करने वाला हो, तो उसका वो अमल उसके लिए इबादत बन जाएगा और वो दाखिल शुमार होगा, अल्लाह की याद में मशगूल रहने वाला शुमार होगा। चाहे वो खा रहा है, पी रहा है, कमा रहा है, अपनी रोजमर्रा की जरूरतें पूरी कर रहा है, मगर अल्लाह के हुक्म के मुताबिक पूरी कर रहा है। अल्लाह के हबीब जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बतलाए हुए तरीके के मुताबिक कर रहा है, तो हकीकत में वो अल्लाह की याद में मशगूल। तो कुरान ने अकलमंद की पहली सिफत तो ये बयान की कि वो हर हाल में अल्लाह को याद करने वाले, हर हाल में अल्लाह को पुकारने वाले, और दूसरी सिफत बयान की वयतफक्करून फी खल्क़िस समावाति वल अर्ध, आसमान और जमीन की तखलीक में पैदाइश में गौर फिक्र करने वाले, अल्लाह की कुदरत को पहचानने वाले, अल्लाह की ताकत और किबरियाई को, अल्लाह की बड़ाई को अपने दिलों में उतारने वाले, कुरान की निगाह में हकीकत में ये अकल है। इसी तरह हदीस शरीफ में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अकलमंद की पहचान बतलाई। हज़रत शद्दाद इब्ने औस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल-कय्यिस मन दाना नफ्सहु, अकलमंद तो वो है जो अपने नफ्स का मुहासबा करे, अपना जायजा ले, अपना हिसाब ले। अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह में अकलमंद वो शख्स नहीं जो असरी तालीम में अव्वल नंबर से कामयाब होने वाला हो, अकलमंद वो नहीं जो बहुत सारी दौलतें इकट्ठे करने में माहिर हो, अकलमंद वो नहीं कि जो बड़े ओहदे और बड़े मनसब पर फाइज हो चुका हो, अकलमंद तो वो है जो रोजाना अपना हिसाब करता है। नया इस्लामी साल ये अपनी जिंदगी में जायजा लेने का और अपने नफ्स का मुहासबा करने का है कि पिछले गुजरे हुए साल में मैंने क्या खोया, क्या पाया, क्या गवाया, क्या कमाया। हमें से हर एक सोचे, रमजान गई, ईद आई, ईद उल फित्र चली गई, ईद उल अदहा आई, और अब ईद उल अदहा के अय्याम में चले गए, और अब हुज्जाज किराम भी वापस आ रहे हैं, और अब इस्लामी साल भी पूरा हो रहा है। हमने पिछले गुजरे हुए सालों में क्या किया, एक तो ये मुहासबा करना है और आगे हमें अज़्म करना है कि इस्लामी नया साल जब शुरू हो तो उसको मैं पिछले गुजरे हुए साल के मुकाबले में अच्छा और बेहतर कैसे बनाऊं। कुरान करीम ने इंसान के बचपन से लेकर बुढ़ापे तक की पूरी जिंदगी का नक्शा खींचा है। अल्लाह फरमाते हैं, एलमु अन्नमल हयातुद दुनिया लाइबुन, दुनिया की जिंदगी खेलकूद है। जब बच्चा छोटा होता है तो बचपन में वो खेलकूद में मशगूल होता है, और ऐसे खेलकूद में मशगूल होता है जिसमें कोई हार जीत भी नहीं होती, कोई फायदा भी नहीं होता। खिलौना बनाया, खिलौने की सवारी गाड़ी बनाई और उसको तोड़ दी, इमारत बनाई और उसको तोड़ दी,
समझ रहा है मैंने बहुत कुछ कर लिया। यह उसकी बचपन की जिंदगी पहला दर्जा जिसको कुरान ने तामीर किया। اعلموا انما الحياه الدنيا لعب खेल कूद है, वलहुन फिर थोड़ा सा बड़ा होता है तो खेल कूद और उसके बाद फिर तमाशा, लहु ऐसा खेल कि अब उसमें उसको थोड़ा सा फायदा नजर आने लगता है, हार जीत वाला खेल। एक उम्र होती है तो ये खेल खेलता है, फिर उससे कुछ और बड़ा होने लगता है, जवानी की तहलीज पर कदम रखता है, तो आगे कुरान ने तीसरा दर्जा तीसरा स्टेप बतलाया, लाइबुन वलहुन वजीनतुन। अब उसको फिक्र होती है जेब वजीनत की, बनाओ सिंगार की, मेरा लिबास अच्छा हो, मेरे जूते अच्छे हो, मेरी सवारी अच्छी हो। अब जेब वजीनत और बनाओ सिंगार में लग जाता है। फिर आगे और ज्यादा उसकी उम्र में इजाफा होता है और बड़ा होता है, तो फिर अब शादी की उम्र को पहुंच जाता है तो वो तफाखुर बैनकुम, अब कुछ माल कमाने लगता तो एक दूसरे पर फख्र करने में, एक दूसरे पर इतराने में लग जाता कि उसके पास इतना है, मेरे पास इतना है, उसके पास ऐसा है, मेरे पास ऐसा है। और फिर आगे शादियां हो जाती है, औलाद हो जाती है, पोते नवासर हो जाते हैं, तो अब क्या होता है, वो तकाथुर बैनकुम फिल अमवाल वल औलाद, आखिरी दर्जा, अब उसके पांव कब्र में पहुंचते जा रहे हैं और उसे फिक्र है माल बढ़ाने की, उसे फिक्र है औलाद बढ़ाने की, माल और औलाद में एक दूसरे की ज्यादती, एक दूसरे से आगे बढ़ने की लालच। कुरान कहता है कि इसी तरह दर्जा बदर्जा आगे बढ़ते बढ़ते इंसान की उम्र तमाम हो जाती है और कयामत के दिन उसकी जिंदगी के एक एक लम्हे के बारे में बचपन से लेकर बुढ़ापे तक के सारे गुजरे हुए दर्जात के बारे में अल्लाह तबारक व तआला उससे हिसाब लेंगे, पूछेंगे कि तूने इस जिंदगी में क्या किया। और हमें अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ उसका जवाब देना है, يَوْمَتَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوءٍ। हर शख्स को अल्लाह के यहाँ अच्छे अमल का भी बदला दिया जाएगा और बुरे का दूध है तो उसका भी अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ जवाब देना है, उसकी भी सजा हो। जैसे अकबर इलाहाबादी ने लिखा है, बचपन ने तुझे बरसों खिलाया, जवानी ने फिर तुझको मजनू बनाया, बुढ़ापे ने आके फिर क्या क्या सताया, अजल आके कर देगी तेरा सफाया, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। इंसान की पूरी जिंदगी को इन अशआर में बयान कर दिया, बचपन ने तुझे बरसों खिलाया, बचपन की जिंदगी खेलकूद की जिंदगी, बचपन ने तुझे बरसों खिलाया, जवानी ने फिर आके तुझको मजनू बनाया। मजनू पागलपने को कहते हैं, दीवाने को कहते हैं, जवानी ये दीवानगी का हिस्सा है, उसमें आदमी जुनून की हालत पे पागल आदमी की तरह बस अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने में अपनी जिन चाहतों के पीछे लगा हुआ होता है, उसको कोई पड़ी नहीं होती कि आगे उसका अंजाम क्या होने वाला है, उसका नतीजा क्या होने वाला है। तो बचपन ने तुझे बरसों खिलाया, जवानी ने फिर तुझको मजनू बनाया, बुढ़ापे ने आके फिर तुझको क्या क्या सताया। बुढ़ापे की जिंदगी ये बीमारियों वाली जिंदगी, हालात वाली जिंदगी, पता नहीं क्या क्या हालात उसके ऊपर आते हैं, वो हालात उसको सताते रहते हैं। आगे अकबर इलाहाबादी कहते हैं,
अजल आके कर देगी तेरा सफाया। अजल मौत को कहते हैं, मौत आकर के तेरा बिल्कुल सफाया कर देगी, तेरी सारी कमाई हुई माल दौलत को इस दुनिया ही में रख करके तुझे अपने पास बुला लेगी, तुझे अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ पहुंचा दिया जाए। आगे कहते हैं, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, इसलिए ये दुनिया, ये अपना सब कुछ इस दुनिया को समझ ले हम, और दुनिया ही के पीछे अपनी जान माल वक्त सलाहियतों को कुर्बान कर दे, इसके लिए ये दुनिया अल्लाह ने नहीं दी है। ये दुनिया इंसान के लिए, एक मुसलमान के लिए क्या है? ये इबरत की जा है, यहाँ रहते हुए इबरत हासिल करना है। कितने लोग आए, कितने लोग चले गए, हमें भी एक दिन दुनिया से जाना है। ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। तो इस्लामी साल के खत्म होते हुए, नया इस्लामी साल शुरू होते हुए, एक काम तो हमें ये करना है कि हमें अपने दिल से पूछना है, जैसा कि हजरत उमर कहते हैं, हासिबु अनफुसकुम क़बल अन तुहासबु, अपने आप से पूछ लो, अपना हिसाब किताब कुछ खुद ही दे लो, इससे पहले पहले कि तुम्हारा हिसाब किताब लिया जाए। और दूसरा ये कि एक हिजरी साल पूरा हो रहा है, दूसरा इस्लामी नया साल शुरू हो रहा है, हमें इस्लामी तारीख को याद रखना है। मुसलमानों ने पिछले गुजरे हुए इस्लामी सालों में क्या कारनामे अंजाम दिए, आप हम उससे नावाकिफ। मुसलमानों का एक बहुत बड़ा तबका ऐसा है जिनको इस्लामी साल का इल्म तो बहुत दूर की बात, इस्लामी महीनों के नाम तक याद नहीं है, और इस्लामी तारीख से नावाकिफ है। एक मर्तबा का वाकया है, एक मर्तबा एक हिंदू और एक मुसलमान दोनों रेलगाड़ी में साथ में सफर कर रहे थे, और दोनों के दरमियान बहस छिड़ गई, बातचीत हो गई। क्या बहस छिड़ गई? मुसलमान कह रहा है अंग्रेजों को मुल्क से हमने भगाया, हिंदू कह रहा है अंग्रेजों को मुल्क से हमने भगाया। अब दोनों के दरमियान बातचीत हो रही है, दोनों अपने अपने दलाइल दे रहे हैं। अब ये खुशकिस्मती समझो, बदकिस्मती समझो, वहां बैठा हुआ एक अंग्रेज उनकी बातचीत को सुन रहा। उसने मुसलमान से पूछा कि इस्लामी महीना और इस्लामी तारीख आज कौन सी? मुसलमान को उसका इल्म नहीं। हिंदू से पूछा हिंदी तारीख, कार्तक माह के एतवार से हिंदी तारीख कौन सी? उसको उसका इल्म नहीं। मुसलमान से पूछा बतला तेरा इस्लामी लिबास, कुर्ता पायजामा टोपी कहाँ है? उसका लिबास अंग्रेजी। हिंदू से पूछा तेरा मजहबी लिबास धोती कहाँ है? उसका लिबास अंग्रेजी। मुसलमान से पूछा तेरा इस्लामी चेहरा कहाँ है? उसका चेहरा अंग्रेजी। हिंदू से पूछा तेरा हिंदी चेहरा, तेरे पेशानी पर हिंदी होने की अलामत कहाँ है? उसका चेहरा भी अंग्रेजी। मुसलमान से पूछा तुझे अपनी मजहबी जुबान अरबी उर्दू कितनी आती है? उसकी जुबान अंग्रेजी। हिंदू से पूछा तेरी मजहबी जुबान संस्कृत तुझे कितनी आती है? उसकी जुबान अंग्रेजी। बहुत सारे सवाल उसने किए, और फिर उस अंग्रेज ने ये कहा कि हम भागे हुए कहाँ हैं, हम तो यही, तुम्हारा सब कुछ अंग्रेजी, लिबास अंग्रेजी, बोलचाल अंग्रेजी, तहजीब और तमद्दुन कल्चर अंग्रेजी, रहन सहन अंग्रेजी, सब कुछ अंग्रेजी, और उसके बावजूद ये कह रहे हो कि हम यहाँ से भागे। मौजूदा दौर की सबसे बड़ी जरूरत अपनी इस्लामी तहजीब को, अपने इस्लामी कल्चर को, अपनी इस्लामी शनाख्त और पहचान को बाकी रखना। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें
जिंदगी गुजारने के हर शोबे में रहबरी की है। हमारा लिबास, हमारा खाना, हमारा सोना, हमारी शादी, हमारी विरासत, हमारा तलाक के मसाइल, हमारे आपस के रहन सहन के मसाइल, आपस के झगड़ों का हल, सब कुछ हमारी बदलाई हुई शरीयत में मौजूद है। हम सब जानते हैं यक्सा सिविल कोड के नाम पर इस वक्त बहुत सारे हमारे मुआशरती और सामाजिक मसाइल जिनका ताल्लुक हमारी शरीयत से, हमारे निकाह के मसाइल, हमारे तलाक के मसाइल, हमारी विरासत के मसाइल, इज्जत के मसाइल, गोद लिए हुए बेटे के दत्तक पुत्र के मसाइल, और ऐसे बहुत सारे मसाइल हैं जिनका ताल्लुक खालिस हमारे मजहबी अहकाम से है, शरीयत के बतलाए हुए अहकाम से है। यक्सा सिविल कोड के नाम पर हमारी इस मजहबी आजादी को हमसे छीन लेने की कोशिश की जा रही है, जबकि मुल्क का दस्तूर और कानून हमें इजाजत देता है कि हम अब मजहबी एतबार से अपने मजहबी अहकाम पर अमल करने में आजाद है। तहजीबी आजादी हमें दी गई है, उसको छीन लेने की कोशिश की जा रही है। और लॉ कमीशन ऑफ इंडिया ने हमसे इस सिलसिले में राय तलब की है। एक मुसलमान होने की हैसियत से, एक ईमान वाला होने की हैसियत से हमारी ये जिम्मेदारी बनती है, हमारा ये फरीजा बनता है कि हम लॉ कमीशन की वेबसाइट पर जाकर के ईमेल के जरिए से या मैसेज के जरिए से अपनी राय पेश करें। और उसका तरीका क्या है वो भी उलमा ने बतला दिया है। वकीलों के बतलाने की, कानून का लोगों के बतलाने की जो जिम्मेदारी थी वो भी उलमा ने पूरी कर दी है। फिर भी हम कहते हैं उलमा कुछ नहीं करते, तो सब कुछ बतला दिया गया है, उसके बावजूद अगर हम इस सिलसिले में गफलत बरतते हैं तो कल कयामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ हमें जवाब देना होगा कि दीन में मजहबी मामलात में दखल अंदाजी की जा रही थी, मुदाखलत हो रही थी, तो उस वक्त हमारा किरदार क्या था। तो दूसरा काम ये करना है कि हमें इस सिलसिले में अपनी राय पेश करना है और अपने घर वालों को भी इसकी ताकीद करना है कि इस सिलसिले में वो अपनी राय पेश करें। और तीसरा काम ये करना है कि ये हालात इस वजह से पेश आ रहे हैं कि हमने खुद इस्लामी अहकाम पर अमल करना छोड़ दिया। आज इस बात का पुख्ता अज़्म करना है, पुख्ता इरादा करना है कि हमारी शादियां, हमारे यहाँ किसी का इंतकाल हो जाए, हमारे जनाजे मैयत के अहकाम और हमारी विरासत के मसाइल, हमारे तलाक के मसाइल और जितने हमारे माशरती और समाजी मसाइल है, हमें उलमा से पूछ करके शरीयत के दायरे में रहते हुए उसको पूरा करने की कोशिश करना है। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को शरीयत मुतहरा के बतलाए हुए तमाम अहकाम पर अमल करने की और उसके मुताबिक अपनी पूरी जिंदगी के गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।